हो गई स्टार्ट बात? हो गई। राड लाए थे राड। इधर कोई लगा दी थी, ये सरिया में डाल दी थी। ऐसे? हाँ भैया ऐसे। जाकर निकलता ना लो। यहाँ को आ जाओ, यहाँ को नीचे को बुलाइए। यहाँ को आ जाओ। और हाँ तो जाओ, आना ही चलेगा। क्या सामान? चमक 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 हमारे लगी कभी यार, तुम्हारे चमक लग रही। बहुत दिख रहा है, चमक लग जाओ। चमक का इलाज तुम बता दूंगा, तुम बेफिक्र रहो। सरिया लगवा के तुम्हें जबरदस्त करवा लिया उसको, बस जो हो गया बंद कर दो।